हाय व्यूवर्स, आई एम हसन शहजाद एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में फाउंडेशन फिलिंग की बात करेंगे। फाउंडेशन फिलिंग में जो चीज़ें अहम हैं, जो इम्पोर्टेंट है, वो आप लोगों से डिस्कस करूँगा। सबसे अहम बात जो तो ये है कि कैलकुलेट कैसे करेंगे कि कितनी फिलिंग होगी, कितने ट्रॉलर डलेंगे इसमें। तो उसका जो अहम तरीका है वो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप प्लॉट की लेंथ मल्टीप्लाइड बाई विड्थ मल्टीप्लाइड बाई हाइट। फ़र्ज़ करें कि इस प्लॉट की लेंथ 50 मल्टीप्लाइड बाई 32 विड्थ एंड हाइट जो थी फाउंडेशन की वो अप्रॉक्सीमेट 5 फीट थी। तो अगर लेंथ विड्थ और हाइट को मल्टीप्लाई करूँ तो उसका टोटल जो होगा, देन ट्रॉलर की लेंथ विड्थ और हाइट को मल्टीप्लाई करें तो प्लॉट की लेंथ मल्टीप्लाइड बाई विड्थ मल्टीप्लाइड बाई हाइट के टोटल को डिवाइड करेंगे ट्रॉलर की मल्टीप्लाइड बाई लेंथ मल्टीप्लाइड बाई विड्थ मल्टीप्लाइड बाई हाइट, तो आपके टोटल ट्रॉलर आ जाएंगे। जैसे मैंने इसका कैलकुलेट किया तो अप्रॉक्सीमेट 40 आ रहा था, तो मतलब 40 ट्रॉलर डलने थे इसमें। तो ठेका करने से पहले ही मैंने कैलकुलेट कर लिया था कि इसमें कितनी ट्रॉली मिट्टी डलेगी, तो अप्रॉक्सीमेट 40 था। उसका फ़ायदा मुझे ये हुआ कि ठेकेदार से ठेका तय करने के वक्त मुझे अंदाज़ा था कि इसमें ट्रॉली 40 ट्रालियाँ डलेंगी। अप्रॉक्सीमेट 1000 रुपये एक ट्राली की कीमत थी, तो 40,000 के राउंड अबाउट अगर ठेका है तो वो ठीक है। तो आपसे डिस्कस करने का मकसद यही है कि आप यही बात माइंड में करें और फाउंडेशन फिलिंग से पहले ये कैलकुलेट कर लें, ताकि अगर वो ठेकेदार ज़्यादा पैसे मांगती हैं 60-70 हज़ार, तो आपको पता होना चाहिए, अंदाज़ा होना चाहिए कि इतना नहीं है। अच्छा, उसमें दूसरी अहम बात ये थी कि फाउंडेशन बना के देन फिलिंग करना थी। उसमें दो ऑप्शंस होते हैं, एक तो वो कस्सी के साथ फिलिंग करते हैं, उसमें तो ये जो फाउंडेशन है डीपीसी वगैरह, इसके गिरने का कोई चांस नहीं होता, लेकिन वो पैसे ज़्यादा मांग रहे थे। दूसरी ये होती है कि वो जैक वाली ट्रॉली होती है। तो जैक वाली ट्रॉली में आपने ये ख्याल करना है कि उसमें भी ज़ाहिर है ट्रॉली ट्रैक्टर है, उससे भी आपकी फाउंडेशन को नुकसान ना पहुँचे। तो उन्होंने ये किया कि ये जो मेन इंट्रेंस जहाँ पे मेन गेट है वो उन्होंने गिरा दिया, बिल्कुल ही सारा गिरा दिया। उसके बाद ट्रॉली ट्रैक्टर इधर मिट्टी गिराते थे और ब्लेड वाले ट्रैक्टर के साथ आगे खींच के। और सेकंड चीज़ ये थी कि ये जहाँ पे डीपीसी है उसके ऊपर तकरीबन ½ फुट तक उन्होंने मिट्टी डाली हुई थी कि फाउंडेशन को नुकसान ना हो। तो आज की इस वीडियो में यही बातें आपसे डिस्कस करना थी कि फाउंडेशन फिलिंग के वक्त ये दो चीज़ें, एक तो कैलकुलेट करें कि कितनी फाउंडेशन है, आपको अंदाज़ा हो जाएगा ठेका देने से पहले, और सेकंड ये कि आपकी फाउंडेशन जो डीपीसी तक है उसको नुकसान ना पहुंचे। अदरवाइज़ ये होता है कि इन चीज़ों का ख्याल ना किया जाए तो सारी की सारी फाउंडेशन हिल जाती है और दोबारा से फिर से बनाना पड़ती है। तो मज़दूरी की कॉस्ट अलग से और बाकी जो है मटेरियल उसकी कॉस्ट अलग से आपको बर्दाश्त करना होती है। तो अगर थोड़ा सा ध्यान रखा जाए तो इन चीज़ों से बचा जा सकता है। थैंक्स फॉर बीइंग हियर। अब नेक्स्ट जो प्रोसेस है उसमें यह है कि इसके ऊपर लुक और शापर वगैरह डालना है, ताकि वो जो सिलाब और सेम वगैरह होती है वो ऊपर दीवारों तक ना पहुंच सके। तो वो चीज़ें भी आप लोगों से शेयर करूँगा। थैंक्स अगेन फॉर बीइंग हियर।